क्या आप जानते हैं चाइना में कई जगह पर ऐसे वाटर हाईवे भी बने हुए हैं जो पानी के ऊपर नहीं बल्कि पानी के नीचे बनाए गए हैं और इस पर चलने वाली गाड़ी ऐसे लगता है जैसे वो पानी पर चल रही हो। तो आखिर इस हाईवे को पानी के ऊपर क्यों नहीं बनाया गया? और तो और ये देखे दोस्तों, चाइना में कुछ इस तरह की लकड़ी से बनी हुई नाव पर लोगों को घुमाया जाता है। आखिर ये नॉर्मल बोट का इस्तेमाल क्यों नहीं करते, चलिए जानते हैं। दोस्तों, चाइना की इस रोड को योंगबू रोड के नाम से जाना जाता है, जो कि पोयांग झील में बनाई गई है। इस रोड को जब बनाया गया था तब इसकी ऊंचाई पानी के तल से कई फीट ऊंची थी, लेकिन हर साल बारिश के मौसम में बाढ़ आने पर ये कुछ इंच पानी में डूब जाती है। कई बार तो ये रोड बिल्कुल भी नजर नहीं आती, फिर भी लोग इस पर से गाड़ी चलाकर ले जाते हैं। वहीं यहाँ नदियों में लकड़ी की नाव इसलिए चलाते हैं क्योंकि यहाँ जगह जगह पर इस तरह के ब्रिज बने होते हैं जिनको बड़ी नाव क्रॉस नहीं कर सकती।